بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي خلق الخلائق بإرادته ودح الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم انكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان سكرة الجهل وسكرة حب العيش فانكم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في سبيل الله فاذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله القائلين يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ساتھی آگے بڑھیے ماشاء اللہ میرے محترم پیارے بھائیو اللہ کے دین کی بات کا سننا بھی عبادت ہے اور سنانا بھی عبادت ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں دین کی بات کے سنانے کا اور دین کی بات کے سننے کا حکم دیا ہے اس لیے کہ دین کی بات کا سننا سنانے والا اپنی ذات کے لیے سناوے اور سننے والے اپنی زندگیوں کو بدلنے کے لیے سناوے وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم آپ دین کا مذاکرہ کرتے رہے دین کی باتوں کی تذکیر کرتے رہے کہ دین کا مذاکرہ کرنا ایمان واروں کو نفع دیتا ہے ایمان واروں کے دلوں کو حیات ملتی ہے ایمان واروں میں بیداری آتی ہے ان کے دل زندہ ہوتے ہیں اللہ کے دین کی بات سے اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس طرح کپڑا پرانا ہو جاتا ہے اس طریقے پر ایمان پرانا ہو جاتا ہے اگر دین کی بات کے سنانے کا اور دین کی بات کے سننے کا اگر ذریعہ نہ ہوتا تو میرے اور آپ کے دل کب سے مردہ ہو جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کے سامنے خوب جم کر بات کرتے تھے میرے آقا صحابہ کو دعوت پلاتے تھے جس طرح ماں اپنے بچے کو جب بچہ بیمار ہوتا ہے تو ماں اپنے بچے کو دوائی پلاتی ہے اور بچے کے خوراک کے لیے ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے اس طریقے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے سامنے اللہ کی بڑائی کو اور اللہ کے دین کی عظمت کو اور اللہ کے دین کی قربانیوں کو اتنا کھلتے تھے کہ صحابہ کا مجمع کروٹیں بدلتا تھا اپنی جان کی بازی لگانے کے لیے کہ کیسے مجھے حکم ملے اور میں اللہ کے راستے میں جا کر اپنی گردن کو کٹا دوں جان کی بازی لگا دوں مال کی بازی لگا دوں اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کی اللہ کے راستے میں جان لگوائی دنیا میں جتنے بھی صحابہ ہیں اللہ کے نبی نے ہر صحابی کی جان لگوائی مال کے مال جن کے پاس تھا آپ نے ان کے مال کو استعمال کیا ہر ایک کے پاس تو مال تھا نہیں لیکن جن کے پاس مال تھا ان کا مال لگتا رہا دین کی قربانیوں پر چلتا رہا اللہ نے ان کے مالوں کو بھی قبول کیا اور اللہ نے ان کے جانوں کو بھی قبول کیا اس نے فرمایا کہ ایمان پرانا ہوتا ہے جس طرح کپڑا پرانا ہو جاتا ہے ان الایمان لا یخلق فی جوف احدکم کما یخلق الثوب الخلیق کہ جس طریقے پر کپڑا پرانا ہو جاتا ہے اس طریقے پر ایمان بھی پرانا ہو جاتا ہے تو کیا کرنا ہے کہ اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں ایمان کو باقی رکھے فاسأل اللہ ان یجدد الایمان فی قلوبکم کہ اللہ تعالی سے دعا کرے کہ رب العالمین ہمارے دلوں میں ایمان کو تازہ کرے
इब्ने उमर से पूछा गया, इब्ने उमर अब्दुल्ला इब्ने उमर हज उमर के बेटे से पूछा गया, अस्सहाबतु यदहकून, के सहाबा का मजमा हंसता था। तो इब्ने उमर ने फरमाया नअम, सहाबा हंसते थे, वलाकिन वल ईमानु फी कुलूबिहिम अअज़मु मिनल जिबाल, के सहाबा किराम तो हंसते तो थे लेकिन सहाबा किराम का ईमान हंसने के वक्त पहाड़ों से ज्यादा मजबूत होता था। ये सहाबा की ईमानी कैफियत थी, ईमान के मुजाकरे करने से ईमान में कुव्वत आती है, ईमानी बात सुनने से ईमान की ताजगी पैदा होती है, कि हंसने के वक्त उनका ईमान पहाड़ों से ज्यादा वजनी था और पहाड़ों से ज्यादा मजबूत होता था। और जब उनके सामने कोई कयामत का तस्किरा होता और जहन्नम का तस्किरा होता तो सहाबा किराम की चीखें निकल जाती थी, ये सहाबा की ईमानी कैफियत थी। एक बार आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम सहाबा के मजमे में आपने आयत पढ़ी, ईमान वालों अपने आप को और अपने घर वालों को आग से बचाओ जहन्नम की, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहन नास वल हिजारा। इस आयत को पढ़ने के बाद एक बूढ़े मियां ने कहा, या रसूल अल्लाह, हिजारतु जहन्नम क हिजारति दुनिया। इस मजलिस में सुनने वालों में बूढ़े मियां थे, वफीक शेखुन कबीर, बड़ी उम्र के सहाबी थे। क्या दुनिया के पहाड़ जहन्नम के पहाड़ों के बराबर हैं? तो मेरे नबी ने फरमाया, नहीं, फवल्लदी नफ्सी बियदिही लसखरतुन मिन सखरी जहन्नम अअज़मु मिन जिबाल दुनिया कुल्लिहा। उस जात की कसम जिसके कब्ज़े मोहम्मद अरबी की जान है, दुनिया के तमाम पहाड़ मिलकर भी जहन्नम के पहाड़ से छोटे हैं। ये बात अल्लाह के नबी ने उस सहाबी के सुनाई, बूढ़े मियाँ इस आयत को सुनने के बाद बूढ़े मियाँ पर बेहोशी तारी हो गई, फौरन बेहोश हो गए। ये आयत का तअस्सुर था, ये उनकी ईमानी कैफियत थी, कि जहन्नम के तस्किरे के सुनने के बाद वो बेहोश हो गए। फवका वशैकु मगसियन अलै, ये बूढ़े मियाँ बेहोश पर ज़मीन होकर गिर गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को हिलाया, तभी वो हयात थे। तो आपने कहा, बूढ़े मियाँ कलमा पढ़ो। तो बूढ़े मियाँ ने कलमा पढ़ा और कलमा पढ़ते ही रूह परवाज़ हो गई, बिल्कुल हयात थे। कुरान करीम की आयत को सुनने के बाद उनके जिगर के टुकड़े टुकड़े हो गए और बूढ़े मियाँ बेहोश हो गए, फिर अल्लाह के प्यारे हो गए। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने बूढ़े मियाँ को जन्नत की बशारत सुनाई कि बूढ़े मियाँ तो जन्नती बन गए, फबशरहु बिल जन्ना। तो एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, ये जन्नत की बशारत सिर्फ बूढ़े मियाँ के लिए है या हमारे लिए भी है? तो मेरे नबी ने कायदा कुल्लिया सुनाया, ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد, कि जो भी अल्लाह तबारक व तआला के सामने खड़े होने से डरे कि मुझे अल्लाह के सामने खड़ा होना है और अपनी ज़िंदगी का हिसाब देना है और अल्लाह तबारक व तआला के वईदों से डरे, तो आदमी भी जन्नत का मुस्तहिक है। आपने उसको भी जन्नत की बशारत सुनाई। इसी आयत को पढ़ने के बाद एक नौजवान सहाबी, बिल्कुल यंग सहाबी, उनके सामने भी आयत पढ़ी तो रोते रोते मस्जिद से घर चले गए और घर जाने के बाद खाना भी छोड़ दिया, पानी पीना भी छोड़ दिया, सोना भी छोड़ दिया। तरक तआम व तरक नौम व तरक शुर्ब, खाना भी छोड़ा, पीना भी छोड़ा और जहन्नम के तस्किरे के सुनने के बाद घर में चीख लगा लगा कर रो रहे थे, यहाँ तक कि मस्जिद में आना भी छोड़ दिया, अपने घरों पर नमाज पढ़ने लगे। तो आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा, वो नौजवान दिखते नहीं मस्जिद में? तो कहा, या रसूल अल्लाह, उसके दिल में जहन्नम के तस्किरे का खौफ आ चुका है। तो मेरे नबी उसकी इयादत के लिए गए घर पर, दो तीन सहाबा लोग लेकर गए। जैसे उस नौजवान को अल्लाह के नबी को देखा कि आका मेरे घर पर आए, तो खड़ा हो गया। फकाम व अतनकहु व खर्र मैतन, खड़ा हुआ और अल्लाह के नबी से मुआनका किया और मुर्दा होकर ज़मीन पर गिर पड़ा, उसकी जान निकल गई। मेरे नबी ने फरमाया, अपने साथी की जनाजे की तैयारी करो, जहन्नम के तस्किरे के सुनने के बाद उसके जिगर के टुकड़े टुकड़े हो चुके हैं। ये सहाबा किराम की बायो ईमानी कैफियत थी। ईमान बहुत बड़ी चीज है। इसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के सहाबा का ईमान इन कैफियत के साथ था, तब भी मेरे नबी ने सहाबा को फरमाया, जद्दिदु ईमानकुम, कि अपने ईमान को ताज़ा किया करो, अपने ईमान को नया किया करो। तो सहाबा ने पूछा, कैफ नुजद्दिदु ईमानना या रसूल अल्लाह, हम अपने ईमान को ताज़ा कैसे किया करें और अपने ईमान को नया कैसे किया करें? तो मेरे नबी ने उसकी निशानी बताई, अक्सिरु मिन कौली ला इलाहा इल्लल्लाह, कि कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह को कसरत से अपनी मजलिसों में लाओ,
और अपने मुजाकरे में लाओ, अल्लाह से होने को इतना बोलो इतना बोलो इतना बोलो कि तुम्हारा दिल अल्लाह से होने को लेने वाला बन जाए। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की दुआ में बात मिलती है कि मेरे नबी ने अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमान युबाशिरु कल्बी, ये अल्लाह मैं तो ऐसे ईमान का सवाल करता हूँ जो मेरे दिल की रग रग को छू लेवे, दिल की रग रग को छू लेवे, दिल के दिल की रग रग में अल्लाह का ताल्लुक और दिल की रग रग में अल्लाह की अजमत मोहब्बत, अल्लाह की किबरियाई और अल्लाह की बड़ाई का बयान दिल की रग रग में पेवस्त हो जाए। आपने देखिए जलेबी, जलेबी तो हर एक जानता है कि जलेबी ताज़ा हो तो भी मीठी लगे और सूख जावे तो भी मीठी लगे, कि जलेबी ने शक्कर को चूस लिया है, कि ताज़ा हो तो भी जलेबी मीठी और सूख जावे तो भी जलेबी मीठी, ये अल्लाह में तो ऐसे ईमान का सवाल करता हूँ जो मेरे दिल की रग रग को छू ले। भाई असल तो क्या है, ईमान है, आमल का दारोमदार ईमान पर है, और जैसा ईमान होता है वैसे आमाल बनते हैं। और ईमान नाम किसका है, नबी के हुक्म को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की बातों को, नबी की खबरों को, नबी के एतिमाद पर यकीन करने का नाम ईमान है, कि नबी की खबर है, नबी के एतिमाद पर यकीन करने का नाम ईमान है। अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला अन्हु, सहाबा का यकीन अल्लाह के नबी की खबरों पर इतना हो चुका था जितना अपने आँखों के देखने पर यकीन नहीं था। एक बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के बेटे इब्राहिम का इंतकाल हुआ तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दूध पिलाने वाली दाया बुजुर्ग की खिदमत में आई, या रसूल अल्लाह आपके बेटे इब्राहिम का 2 साल में इंतकाल हो चुका है, मैं इब्राहिम को दूध पिला रही थी, अब इब्राहिम चूँकि अल्लाह के प्यारे हो चुके हैं तो मेरे सीने में दर्द हो रहा है, जब दूध बंद कर दिया जाता है तो सीने में औरतों को दर्द होता है, तो आपने फरमाया ए दाया ए दूध पिलाने वाली इब्राहिम को अल्लाह ताला ने मेरे इब्राहिम के लिए जन्नत में दाया रख दी है जो मेरे इब्राहिम को रोज़ाना जन्नत में दूध पिलाती है, अगर तू देखना चाहे तो अपनी नज़र को ऊपर कर ले अभी तुझे दिखेगी। तो दाया ने कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम मुझे देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, जितना मुझे अपनी आपकी बातों पर जितना यकीन है इतना मुझे अपनी नज़रों पर भी यकीन नहीं है। ये सहाबा की ईमानी कैफियत थी कि नबी की खबर को नबी के एतिमाद पर यकीन मानने का राम ईमान है। अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद के अंदर बैठे हुए हैं तारीफ के हलके में, और किसी ने कहा या अबा दर्दा इहतरक बैतुक, ये अबू दर्दा तुम्हारा घर जल गया, मशहूर रिवायत है। अबू दर्दा मस्जिद में है, तालीम के हलके में है, खैरुल कुरून का ज़माना है, आने वाला सच्चा आदमी सहाबी रसूल है, या अबा दर्दा इहतरक बैतुक, तेरा घर जल गया। अबू दर्दा ने बहुत तसल्ली के साथ जवाब दिया महतरक बैती, मेरा घर नहीं जला। मेरे को मस्जिद में कोई साथी यहाँ से बाहर से जुहापुरा से आकर यूँ कहे भाई तू यहाँ बैठा है तेरे घर में कुछ हुआ, हो सकता है आने वाला झूठा भी हो सच्चा भी हो, खबर पर यकीन हो खबर पर यकीन न हो, लेकिन इंसान नमाज में हो तो नमाज छोड़कर भाग जाता है कि मेरे घर पर कुछ हुआ है। अबू दर्दा को कहने वाले सहाबी रसूल हैं और मदीना में कच्चे कच्चे खजूरों के दरख्तों के बनाए हुए मकान हैं, कि या अबा दर्दा इहतरक बैतुक, अबू दर्दा तुम्हारा घर जल गया, और अबू दर्दा फरमाते हैं महतरक बैती, मेरा घर नहीं जला। थोड़ी देर के बाद दूसरे सहाबी आए और थोड़े जोर से अंदाज से कहा या अबा दर्दा अंत तजलिसु हिना इहतरक बैतुक, अबू दर्दा तुम यहाँ बैठे हो तुम्हारा घर तो जल गया। अबू दर्दा अर्ज़ फरमाया महतरक बैती, मेरा घर नहीं जला। वो तालीम के हलके में लगे रहे, उबै बिन काब का हलका चल रहा था, तालीम को सुनते रहे, यहाँ तक थोड़ी देर के बाद तीसरे आए फकौम रजुल आखर, तीसरे इंसान आकर कहा या अबा दर्दा अंत तजलिसु हिना इहतरक बैतुक, अरे अबू दर्दा तुम यहाँ बैठे हो तुम्हारा घर तो जल चुका। फतबस्सम अबू दर्दा मुस्कुराए फिर कहा महतरक बैती, मेरा घर नहीं जला। फिर चौथे इंसान आए अबू दर्दा तुम्हारे मोहल्ले में आग लगी थी, आग लगते लगते तुम्हारे घर तक आग आ गई और तुम्हारे घर को कुछ असर नहीं हुआ, आग बुझ गई और मोहल्ला तुम्हारा जल चुका लेकिन तुम्हारा घर बिल्कुल सही सलामत बाकी है। लेकिन आपने किस यकीन की बुनियाद पर यह बात कही कि मेरा घर नहीं जला। अबू दर्दा ने फरमाया मैंने अल्लाह के नबी की जबान पर सुना है
کہ جو انسان فجر کی نماز کے بعد ان کلمات کو پڑھ لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی جان کی بھی حفاظت کرتا ہے، اللہ اس کے گھر کی بھی حفاظت کرتا ہے اور گھر والوں کی حفاظت کر لیتا ہے۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش العظیم ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیء علما۔ اللهم اني اعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل داب انت اخذ بناصيتك ان ربي على صراط مستقيم۔ میں اس دعا کو صبح پڑھ چکا ہوں، اللہ کی قسم مجھے نبی کی خبر پر اتنا یقین تھا کہ سارا مدینہ تو جل سکتا ہے، ابو دردہ کا مکان کبھی جل نہیں سکتا، کہ نبی کی خبر پر صحابہ کو یقین تھا، نبی کی خبر پر صحابہ کو یقین تھا کہ صحابہ کرام اللہ تعالیٰ سے براہ راست نبی کی خبروں سے لیتے تھے۔ ایمان بھائیو نام ہے یقین کا، صلی اللہ علیہ قرآن کریم میں کہا ہے اگر محنت کرتے رہے تم نے ایمان کو بنا لیا، اور جو ایمان جو بنتا ہے وہ دعوت کی محنت سے بنتا ہے، ایمان دعوت سے بنتا ہے اور مجاہدوں سے ایمان پکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے دلوں کا امتحان لیا، امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ، اللہ نے صحابہ کے ایمان کا امتحان بدر میں لیا، احد میں لیا، غزوہ خندق میں لیا، مستلق میں لیا، تبوک میں لیا اور حنین میں لیا، تمام غزوات میں اللہ نے صحابہ کرام کے دلوں کا امتحان لیا، تمام صحابہ کرام اپنے امتحان میں کامیاب ہو گئے۔ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی کی گود میں سوئے ہوئے ہیں، اور بیوی کی گود حاضی ہی بیت الغفلہ، یہ غفلت کا ماحول ہے بیوی کی گود، کہ بیوی کی گود میں انسان اچھے سے اچھا انسان آزاد ہو جاتا ہے۔ ابو دردہ ابو حضرت ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیوی کی گود میں رونا شروع کیا، روتے روتے ان کی آنکھوں کے آنسو ان کی داڑھی پر آنے لگے، وہ داڑھی تر بتر ہونے لگی تو ان کی بیوی بھی رونے لگی۔ ابو دردہ نے پوچھا انت تبکی، دماغ تو کیوں روتی ہے، کہ انت تبکی انا ابکی، کہ تم روتے ہو اس لیے میں روتی ہوں۔ تو ابو دردہ ابو حضرت ابن رواحہ نے فرمایا میری بیوی مجھے تو تیری گود میں پل صراط کی یاد تازہ ہو گئی، کہ پل صراط پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، کہ پل صراط پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے، نہ معلوم ابن رواحہ پل صراط پر سے گزر سکے گا یا نہیں گزر سکے گا، یا گناہوں کی بدولت جہنم میں پھینک دیا جائے گا، یہ بات مجھے تیری گود میں رلا رہی ہے۔ یہ صحابہ کرام کی بھائی ایمانی کیفیت تھی، اندر کا یقین جب ٹھیک ہوتا ہے نا اور اندر کا تقویٰ ٹھیک ہوتا ہے، ایمان اور یقین، ایمان اور تقویٰ۔ میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف جس کے دل میں ہوتا ہے، اللہ نے قرآن کریم میں وعدہ کیا ہے، اے بستی والو اگر تمہاری زندگی میں صرف دو باتیں ہیں، ایمان و تقویٰ ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے ہم آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دیں گے۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ بستی والے، یہ ملک والے اور یہ دیہات والے محنت کر کے اپنی زندگی میں صرف دو باتیں پیدا کر لیں، ایک ایمان اپنی زندگی میں مضبوط کر لیں اور تقویٰ بنا لیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دیں گے۔ ایمان نام ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین، اور تقویٰ نام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف۔ جتنا یقین بڑھتا جاوے گا اتنا خوف بڑھتا جاوے گا، یقین کے بقدر اللہ کا خوف دل میں پیدا ہوتا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں جا رہے ہیں، حضرت عمر کے بیٹے، تو دیکھا بہت بڑا ہجوم کھڑا ہوا ہے، پوچھا تم کیوں کھڑے ہو، وہ اپنی سواری پر سوار تھے، تو کہا کہ شیر نے راستہ روکا ہوا ہے مدینے کا، تو نزل من دابتہ، اپنی سواری سے نیچے اترے اور شیر کا کان پکڑ کے یوں کہا کہ تو اللہ کے بندوں کا راستہ روکتا ہے، یوں کر کے کان کو ہلایا تو شیر نے جنگل کا راستہ پکڑ لیا۔ پھر کہا لوگوں سنو، اے ابن آدم، اللہ فرماتے ہیں اگر انسان کے دل میں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہوتا ہے، تو تمام انسان کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے تو اللہ اس کو کسی کا ڈر اس کے دل سے نکال دیتے ہیں، لیکن ابن آدم کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا ڈر ہوتے ہیں، تو اللہ دنیا کی ہر چیز کو اس پر مسلط فرماتے ہیں۔ صحابہ نے محنت کر کے اللہ کے وعدوں کا یقین دلوں میں اتارا تھا اور نبی کی خبروں کا یقین دلوں کے اندر اتارا تھا۔ آپ مسجد میں نماز پڑھنے پہنچے، ظہر کی نماز کے پہلے آپ مسجد میں پہنچے تو ایک صحابی کو دیکھا، ابو امام باہلی کو دیکھا کہ مسجد کے اندر سوئے ہوئے ہیں اور ان کے دانتوں کے بیچ میں ان کا انگوٹھا ہے، یہ ٹینشن کی نشانی ہے۔ آپ نے کہا یا ابا امامہ، آپ ایسے وقت میں کیوں بیٹھے ہو، فی غیر وقت الصلاتی، آپ نماز کے علاوہ وقت میں آپ یہاں کیوں بیٹھے ہو اور آپ کے چہروں پر کوئی ٹینشن کی باتیں ہیں؟
یا رسول اللہ لزمتنی دیون و ہموم یا رسول اللہ، گھر کے بہت بڑے مسائل ہیں، قرضہ بھی ہیں اور قرضوں نے مجھے گھیر لیا ہے اور گھر کے سماجک پرابلم نے مجھے پریشان کر دیا ہے۔ ابو امامہ باہری نے اللہ کے نبی کو جواب دیا تو آپ نے کہا ابو امامہ الا اعلمک بکلمات، کیا میں تجھے چند کلمات بتاؤں؟ اگر تو ان کلمات پر عمل کرے گا اللہ تعالیٰ تیرے ٹینشن، تیرے قرضے کو بھی دور کر دے گا اور اللہ تیرے غموں کو بھی دور کر دے گا۔ صحابہ نبی کی بات کو یقین سے لیتے تھے اور ہم نبی کی بات کو شک سے لیتے ہیں۔ ہمیں تو نبی کی باتوں میں بھی تجربہ کرنے کا ہوتا ہے، ہمارا تجربہ ہے یہ پڑھوں گے تو یہ ملے گا۔ صحابہ تو اللہ کے نبی کی خبروں پر یقین کرتے تھے۔ میرے بھائیو، جتنا مجھے اور آپ کو اپنے جیب کے دو روپیوں پر یقین ہے، اتنا اللہ تعالیٰ کے حکم والی دو رکعت پر یقین نہیں ہے۔ محنت کر کے اللہ کے حکموں کا یقین دل میں اتارنا، نبی کی خبروں کا یقین دل میں اتارنا۔ آپ نے کہا ابو امامہ اب فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد اس دعا کو پڑھتے رہو، اللہ تمہارے قرضے کو بھی دور کر دے گا، اللہ تمہاری پریشانی کو دور کر دے گا۔ اور یوں فرمائے دعا پڑھو، اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن، واعوذ بکا من العجز والکسل، واعوذ بکا من الجبن والبخل، واعوذ بکا من غلبت الدین وقہر الرجال۔ اس دعا کو فجر کے بعد اور مغرب بعد پڑھتے رہو، اللہ تمہاری ساری پریشانی کو دور فرما دے گا۔ ابو دردا فرماتے ہیں، حضرت ابو امامہ باہری فرماتے ہیں کہ ایک ہفتہ ہی نہیں گزرا تھا، میرے پاس اتنا سارا مال آنے لگا کہ وہ حضور کو کہنے لگا، یا رسول اللہ میں مدینے میں مال کو رکھنے کی میرے پاس جگہ نہیں ہے۔ اللہ نے قرضے کو بھی دور کر دیا، اللہ نے سارے ہموم کو دور کر دیا اور اللہ نے ایمان و تقوی کی بنیاد پر اللہ نے روزی کے برکتیں کھول دی۔ اللہ تعالیٰ کا پورا وعدہ ہے، اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُولُ الْأَشْهَادُ۔ ایمان و تقوی کی بنیاد پر ہم جس طرح ہم نے اپنے رسولوں کی مدد کی ہے، اس طرح ایمان والوں کی مدد کرے گی دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ایمان والوں کے ساتھ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذمہ داری ہے ایمان والوں کی مدد کرنا۔ وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے ایمان والوں کی مدد کرنا کہ دل میں اللہ کا یقین آ جائے اور دل میں تقویٰ آ جائے، پھر اللہ تعالیٰ رزق کے دہانے کھول دیتا ہے۔ اللہ نے مقدر کا رزق تو اللہ نے ہر ایک کا لکھا ہے، اللہ نمازی پڑھنے والے کو بھی دے گا، بے نمازی کو بھی دے گا۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، کوئی چوپایا ایسا نہیں ہے جس پر جس کے رزق کی ذمہ داری اللہ نے اپنے ذمہ نہ لی ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو روزی برکت والی دے گا۔ ہمیں تو روزی برکت والی چاہیے اور برکت کا تعلق اہل ایمان کے ساتھ ہے۔ غیر مسلم برکت کو نہیں جانتے کہ اللہ نے ان کے لیے برکتیں نہیں رکھی۔ برکت الگ ہے، کثرت الگ ہے۔ زیادہ پیسوں کا جمع ہونا یہ کثرت ہے اور برکت بولتے ہیں اللہ کے نبی کی دعا میں ہے، اللہم بارک لی فی، اے اللہ تعالیٰ تو مجھے روزی میں قناعت نصیب فرما۔ دین کے اندر قناعت نہیں ہے، دنیا میں قناعت ہے۔ اللہم کنعنی بما رزقتنی وبارک لی فی، اے میرے مولا تو جو مجھے روزی عطا فرماوے نا، اے اللہ تو مجھے اس پر قناعت عطا فرما اور اس میں تو مجھے برکت عطا فرما۔ دنیا کے اندر بایو قناعت ہے، دین میں قناعت نہیں ہے۔ دین میں تو آگے بڑھتے رہو، آگے بڑھتے رہو، آگے بڑھتے رہو کہ دنیا میں قناعت۔ اللہ تمہیں مقدر کی جتنی روزی اللہ تعالیٰ تمہیں دے دے، اللہ تعالیٰ اس پر راضی ہو جاؤ اور اللہ سے اس میں برکت کی دعا کرو۔ غزوہ تبوک کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے راستے میں ہیں، اللہ کے راستے میں ہیں، تو ایک صحابی حضرت عرباد ابن ساریہ غزوہ تبوک کے موقع پر رات کو کہیں چلے گئے اور تھوڑی دیر کے بعد آئے، کہ یا رسول اللہ میرا کھانا تو باقی ہے۔ آپ نے کہا کہاں گئے تھے؟ کہ اللہ کے نبی میں یہاں گیا تھا، ابھی یہ کہہ ہی رہے تھے اور دو اور صحابی بھی آئے، جعال ابن سراقہ اور عبداللہ ابن معقل مزنی رضی اللہ عنہما، دونوں صحابی بھی آ گئے کہ اللہ کے نبی ہمیں بھی بھوک ہے تبوک کے موقع پر۔ تو آپ کے ساتھ آپ کی بھی ام سلمہ تھی، پوچھا ام سلمہ تمہارے پاس کچھ ہے؟ کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر آپ نے کہا ملا رہو اپنا تھیلا لے کر اور تھیلے کو انڈے لو، جب تھیلے کو انڈے لو تو اس میں سات یا آٹھ کھجوریں تھیں۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بڑے پیالے میں آٹھ کھجوروں کو رکھی اور آپ نے ان کھجوروں پر ہاتھ رکھا اور آپ نے فرمایا کھجور کھاتے رہو اور اللہ کا نام لیتے رہو، بسم اللہ پڑھ کر کھجور کھاتے رہے۔ پھر بعد بن ساریہ فرماتے ہیں میں کھجوریں کھاتا رہا اور کھجور کی گٹلی کو اپنے بائیں ہاتھ کی ہتھیلی میں ڈالتا رہا، میرا پیٹ بالکل بھر گیا، میں شکم شیر ہو گیا۔ اللہ کی قسم جب میرے پیٹ بھر گیا تو میرے ہاتھ میں 54 کھجوروں کی گٹلیاں تھیں۔
और मेरे दोनों साथियों के हाथ में 50-50 खजूरों की गुटलियां थी। आपने कहा बिला रे खजूरे वापस ले जाओ। जब दूसरा दिन हुआ तो फिर आपने फिर बड़े प्याले में खजूरें रखी और आपने अपना मुबारक हाथ रखा। फिर सहाबा को फरमाया इतना बड़े लश्कर का खजूर खाते रहो। सहाबा फरमाते हैं हमने शिकम शेर होकर खजूरें खाते रहे। जब आपने हाथ उठाया तो इस वक्त वही 7 के 8 खजूरें अल्लाह के नबी के प्याले में मौजूद थी। अल्लाह ताला ने बरकत को ईमान और तकवे के साथ रखा है। जब तब्बू की वापसी थी तो आपके हाथ में खजूरें थी, तो मदीना के रास्ते में एक सहाबी की बच्ची मिली और आपने उस सहाबी की बच्ची को आपने खजूरें दे दी और फरमाया अगर ये बच्ची को मैं खजूर ले जाता तो कयामत तक हम खजूरें खाते रहते। तंगी जो आती है ना तंगी, वो गुनाहों की बुनियाद पर आती है। बाद इंसान इसे गुनाह करता है, ईमान और तकवा जब कमजोर हो जाता है तो इंसान की खलबतें गंदी हो जाती हैं और इंसान की आंखें गंदी हो जाती हैं। इसकी बुनियाद पर अल्लाह ताला रोजी को तंग कर लेता है। अल्लाह असबाब को नहीं खींचता, अल्लाह असबाब की बरकतों को खींचता है। पूरे कारोबार चालू है, सारी कारोबार की चीजें मौजूद है, अल्लाह असबाब को नहीं छीनता, अल्लाह असबाब के अंदर की बरकतों को छीन लेता है। हदीस पाक का खुलासा है मेरे बंदो, जब तुम मेरे फरमाबरदार बनते हो तो मैं राजी हो जाता हूँ और जब मैं राजी होता हूँ तो बरकतें उतारता हूँ। वरे सदी बरकत निहाया और मेरे बरकत की कोई इंतहा नहीं होती। लेकिन जब तुम मेरे नाफरमान बंदे बन जाते हो, ईमान और दीन की मेहनत को छोड़कर जब तुम्हारा ईमान कमजोर हो जाता है, तुम्हारा तकवा कमजोर हो जाता है और तुम रात की तनहाई में अल्लाह की नाफरमानी करते हो तो मेरा गुस्सा वजूद में आता है। वैदा गज़बतु लअनतु, जब मेरा गुस्सा वजूद में आता है तो मैं लानत आसमान से बरसाता हूँ। वैनल लअनत लतबलुगु मिन्नी सब'अ मिनल बुल्दि, और मेरी लानत तुम्हारी 7 पुश्तों तक चली जाती है। तो मेरी लानत तुम्हारी, लानत बोलते अल्लाह की रहमत से दूरी। फिर इंसान कंगाल हो जाता है, इंसान बर्बाद हो जाता है, लोगों की निगाह के अंदर भी और अल्लाह की निगाह के अंदर भी। और इस वक्त होता है जब रात की तन्हाइयां गंदी हो जाती हैं और रात की खलबतें गंदी हो जाती हैं और रात को ईमान के सौदे कर लेता है। सुबह जब उठता है अल्लाह उसकी रोजी की बरकत को खींच लेता है। रोजी की बरकत तो अल्लाह ने ईमान और तकवे की बुनियाद पर रखी है, और ईमान जो बनता है वो दावत की मेहनत से बनता है। गज़वे खंदक के मौके पर सहाबा किराम पर कैसे हालात है। सर्दी का मौसम है, उर्दुन की हवाओं का रुख जब मदीना मुनव्वरा की तरफ होता है सर्दी के मौसम में तो पूरा मदीना ठंडा बर्फ हो जाता है। ऐसे वक्त में खंदक के मौके पर सहाबा के पास कुछ भी न था और चारों तरफ बातिल एक होकर बातिल आया हुआ है। इसको बोलते हैं गज़वे अहज़ाब, गज़वे खंदक, पूरा बातिल एक होकर आया, एक होकर मुसलमानों को खत्म करने के लिए। और सहाबा किराम के पास भूख भी है, खजूरें भी नहीं है, घरों के अंदर फाका कशी है। कुरान करीम अल्लाह ताला ने गज़वे खंदक के सहाबा की कैफियत को सुनाया है, सहाबा की दिल की कैफियत को अल्लाह ने बयान किया है। وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا, के सहाबा के कलेजे उनके मुंह को आ चुके थे और सहाबा किराम सख्त तरीन हालात के सहाबा शिकार थे। और ऐसे वक्त में मेरे नबी वादे सुनाते थे, आप खंदक खोदते थे तो आपको हीरा देखा महल मदाइन का शहर देखा, आपको हीरा शहर देखा तो आप फरमाते थे लोगों अल्लाह मदाइन को फतह करेगा, अल्लाह हीरा को फतह करेगा, अल्लाह कैसर को फतह करेगा। सहाबा फरमाते हैं नबी के वादों पर हमारा ईमान बढ़ता था और मुनाफिकीन यूं कहते थे ये तो धोखे की बात है, अरे मदीने वालों के पास खाना नहीं, मदीने वालों के पास खजूर नहीं, मा वअदनल्लाहु व रसूलुहु इल्ला गुरूरा, ये तो अल्लाह की तरफ से धोखे की बात है और नबी की तरफ से धोखे की बात है। लेकिन सहाबा किराम का ईमान अंगारों पर पका था तो सहाबा का ईमान नबी के वादों पर बढ़ता था। हालांकि हालात नासाजगार थे। जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं मैंने अल्लाह के नबी को देखा, आप भूखे हैं और भूख की बुनियाद पर आपको तकलीफ है, और मैंने देखा मेरे नबी के पेड़ पर 2 पत्थर गए तो मैं घर पहुंचा अपनी बीवी के पास, क्या घर में कुछ है, क्या एक बकरी का बच्चा है, थोड़े से जव है, क्या तुम थोड़ी रोटियां बना लो, तुम बकरी का बच्चा जबा करके खाना पका लो, मैं थोड़े इंसानों की दावत करता हूँ। तो हुजूर की खिदमत में या रसूल अल्लाह 2 पहर की मेरे घर पर खाने की दावत है, आपके साथ 14 या आपके साथ 15, अंत व अरबा अशरा व अंत व खामिस अशरा, आप या 15 और आपके साथ तो 14, 2 रिवायत है। और कहा 2 पहर की मेरे घर पर खाने की दावत है, 1500 का मजमा खंदक खोद रहा है और सर्दी में भूख ज्यादा लगती है, सहाबा भूखे भी थे तकलीफ में भी थे। जब खंदक मुकम्मल हो चुकी तो आपने कहा ए मेरे सहाबा या अहदल खंदक
हलुम्मो इला गदा जावर, सबके सब जाबिर के घर पर चलो, सबकी जाबिर के घर पर खाने की दावत है। ये खंदक वालों, सबकी जाबिर के घर पर खाने की दावत है। जाबिर ने कहा 15 का खाना बनाया है, 14 का खाना बनाया है और अल्लाह के नबी 1500 की खाने की दावत दे रहे हैं। तो जाबिर तो पतली गली से भागे बीवी के पास, तो बात उल्टी हो गई और जाकर यू जब बीवी के पास पहुंचे तो उनकी सांस चल रही थी। बीवी ने कहा क्या हुआ कि बात उल्टी हो चुकी है, ये क्या हुआ कि 1500 का मजमा घर पर खाने आ रहा है। तो बीवी ने कहा अंता तूने बात करने में कोई गलती की है। उलमा ने लिखा है मदीना की अंसार की औरतें मदीना के शोहरों पर गालिब थी हमारी तरह। मदीना के अंसार की औरतें, देहात में मर्द गालिब होते हैं औरतों पर और शहर में औरतें मर्दों पर गालिब होती हैं। तो फरमाया कि मदीना के अंसार की औरतें शोहरों पर गालिब थी कि अंता तूने कुछ किया होगा, बात करने में कोई गलती की है। हज़रत जाबिर ने फरमाया नहीं नहीं, मैंने बात तो सही पहुंचा दी है। तो कि ऐलान किसने किया कि अल्लाह के नबी ने किया। तो जाबिर अब्दुल्लाह की बीवी ने कहा जिसने ऐलान किया वही संभाल लेगा, घबराने की जरूरत नहीं है। और गदा बोलते दोपहर के खाने को और शाम के खाने को अरबी में अशा बोलते हैं। अशा अल अशा बादल इशा, के शाम का खाना इशा के बाद है और दोपहर के दाने को गदा बोलते हैं। तो आपने कहा हरुम इला गदा जाबर, जाबर के घर पर दोपहर के खाने की दावत है। अच्छा जाबिर भागने लगे तो आप समझ गए। तो आपने कहा जाबिर ला तदा अल बुरमा, बुरमा बोलते छोटी हांडी को, बड़ी हांडी को किदरा बोलते हैं, छोटी हांडी में खाना था। ला तदा अल बुरमा, जाबिर छोटी हांडी को नीचे मत उतरने में आ रहा हो। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम खंदक वालों को लेकर हजरत जाबिर के घर पर पहुंचे तो आपने हांडी से ऊपर से आपने ढक्कन उतारने के बाद आपने अपना लुहाबे दहन डाला और आपने हांडी को नीचे उतारा। कहा दस्तरखान बिछाओ, 1500 का मजमा खाना खा रहा है। आप खाना तकसीम फरमाते हैं। कहा शिकम शेर होकर खाओ, तमाम सहाबा ने पेट भर के खाना खाया। आपने कहा और खाओ और खाओ, सहाबा खाते रहे और आपने फरमाया हड्डियों को इधर उधर मत फेंकना, हड्डियों को दस्तरखान पर फेंकना। तमाम ने खाना खा लिया। फिर कहा जाबिर के घर वालों तुम भी खाना खा लो, मेरे नबी ने भी खाना तनावुल फरमाया। फिर आपने दुआ फरमाई ये अल्लाह तबारक व तआला ये हड्डियां हैं, ये हड्डियों की तो बकरी दोबारा जिंदा कर दे, तो बकरी जिंदा हो गई। फिर आपने कहा जाबिर तुम्हारी बकरी भी ले लो, तुम्हारा सावन भी ले लो, तुम्हारी बकरी भी ले लो, तुम्हारा सारन भी ले लो। पूरी हंडी में खाना बचा हुआ जैसा था वैसा का वैसा मौजूद था। यह बरकतें ईमान और तकवे की बुनियाद पर है। जब जिंदगी में ईमान दाखिल हो जाता है और तकवा दाखिल हो जाता है तो अल्लाह ताला बरकतों के दहाने खोल देता है। मदीने के अंसारी सहाबी, बड़े भूखे सहाबी, घर में कुछ नहीं था तो घर से नाराज होकर चुपचाप निकल गए। बीवी बड़ी दिनदार थी, बीवी को कहा बच्चों को सुना दे। बीवी ने कहा हमारे घर का फाका पड़ोस वालों को पता न चले, इसलिए मैं तदबीर करती हूँ। सहाबा सवाल नहीं करते थे तो बीवी ने यूं कहा कि मेरे क्या। बीवी ने चक्की पिसना शुरू की ताकि चक्की की आवाज जब पड़ोस के घर में जाएगी ना तो पड़ोस वाले समझेंगे उनके घर में खाना है, तब जाकर तो चक्की पिस रही है। और तन्नूर के अंदर खजूर के पत्ते डालकर तन्नूर को चूल्हे को जला दिया, चक्की को पिसते रही, कुछ था नहीं, ताकि लोगों की हमारी मुसीबत लोगों के सामने ना आवे। थोड़ी देर के बाद अंसारी सहाबी घर पर आए तो चक्की की पिसने की आवाज आई, दरवाजा खिटखिटाया। बीवी ने दरवाजा खोला, पूछा चक्की की पिसने की आवाज आ रही है, तो कारगुजारी सुनाई कि पड़ोस वालों को पता न चले कि चलो घर में दाखिल होते। जब घर में दाखिल हुए तो चक्की से आटा निकल रहा है, इतना आटा निकल रहा है कि उनके सारे घर के बर्तन चक्की के आटे से भर गए। बाहर जाकर देखा तो तंदूर में गर्म गर्म रोटियां पक पक के निकल रही है, रोटियां पक पक के निकल रही है। जब रोटियां पक पक के निकल गई, रोटियां चालू हो गए, जब सारे बर्तन भर गए तो सहाबी ने सोचा चलो मैं चक्की का पार्ट ऊपर से यूं थोड़ा कर लूं, ऊपर पार्ट ऊंचा कर लूं ताकि थोड़ा मैं अंदर से सफाई कर लूं। जैसे चक्की के पार्ट को ऊपर किया तो चक्की का फिरना बंद हो गया। फिर अल्लाह के नबी की खिदमत में या रसूल अल्लाह ऐसा हुआ है, तो मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह की कसम अगर तुम चक्की को साफ न करते और अगर तुम चक्की के पार्ट को ऊपर न करते तो तेरी जिंदगी तक और एक रिवायत में मेरी जिंदगी तक और एक रिवाज में कयामत तक तेरी चक्की चलती रहती, तेरी नस्ल दर नस्ल चक्की का आटा खाती रहती। जिंदगी में ईमान और जिंदगी में तकवा, ईमान और तकवे की बुनियाद तो अल्लाह के रोजी का दरवाजा खुलते हैं। वो मिकदार बिन असवद रजी अल्लाह तआला अन्हु पेशाब करने जा रहे हैं, पेशाब करने कज़ाए हाजत फारिग होने जा रहे हैं, वे कज़ाए हज्जे से फारिग होने जा रहे हैं और चूहा आया रेट और रेट ने आकर सोने के सिक्के देना शुरू किया। बैंक में ये निकलते ATM से पैसे निकलते हैं तो बिल में जावे और एक दिनार निकाले
फिर मिल भी जावे, दूसरा दिनार निकाले, तीसरा निकाले, 17 दिनार 17 सोने के सिक्के हजरत मकदार के सामने पेश कर दिए। और एक मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि आखिर में थैली को लेकर भी छुआ आया कि अब कुछ नहीं है, आया और जब ये 17 दिनारों को देखा, 17 दिनारा, फिर 17 दिनारों को लेकर हुजूर की खिदमत में आए हजरत मकदार, अल्लाह के नबी के पास, या रसूल अल्लाह इस तरीके पर रोजी मुझे मिली है। तो आपने कहा ये अल्लाह की तरफ से तुम्हारे ईमान और तकवे की बुनियाद पर मिली है। अब ये कह रहे थे अल्लाह ने कलामुल्लाह की आयत नाज़िल फरमाई, मन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा वयरज़ुकहु मिन हैथु ला यहतसिब मन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुहु, जो अल्लाह से डरेगा, जिनकी जिंदगी में तकवा होगा, अल्लाह का डर पैदा होगा, ईमान होगा, अल्लाह उसको हर मुश्किल से निकालेंगे, अल्लाह उसको हर तंगी से बाहर निकाल देंगे और ऐसी जगह से अल्लाह रोजी अता फरमाएगा कि उसने कभी सोचा भी नहीं होगा, और जो अल्लाह पर भरोसा करेगा अल्लाह उसके लिए काफी है। सहाबाए किराम को पैसे बिलों से मिलते थे और हमारे पैसे बिलों में जा रहे हैं, कहा जा रहे हैं, महीना पूरा नहीं होता लाइट बिल, महीना पूरा नहीं होता स्कूल का बिल, महीना पूरा नहीं होता ये बिल। सहाबा को अल्लाह तबारक बताना उनके अंदर की ईमान की बुनियाद पर और अंदर के तकवे की बुनियाद पर सहाबा को बिलों से पैसे मिलते थे और हमारे पैसे इधर उधर जा रहे हैं। फिर मेरे नबी ने दुआ फरमाई, तुम इन दिनारों को इस तरीके पर इस्तेमाल करो जैसे तुम और पैसों को तुम्हारे इस्तेमाल करते हो, अल्लाह तुम्हारी रोजी में बरकत दे। हजरत मकदार की बांदी फरमाते, अल्लाह की कसम मैंने मकदार के घर का मंजर देखा है, उनके घरों में सोने व चांदी की बोरियां भरी होती थी, मकदार को सोना चांदी की बोरियों की तरफ देखने का वक्त नहीं मिलता दीन के तकाजों की वजह से। यह है ईमान और तकवा, हमें यत्तकिल्ला, और अल्लाह ने कुरान करीम में वादा किया है वहुवे तवल्लस सालिहीन, अल्लाह तबारक व तआला नेक लोगों का वाली है। अबू उमर बाहिर रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा के सहाबी हैं जिनका मैंने अभी वाकया सुनाया, उनके शुरू जमाने का वाकया है। वो खरत बहुत करते थे, जो अल्लाह जो खरत करता है अल्लाह उसको देता है, अनफिक युनफक अलैक, खर्च कर तुझ पर खर्च किया जाएगा, ए बिलाल अल्लाह से अल्लाह के खजाने से कमी का उम्मीद मत रख, तू खर्च करता रहेगा आसमान में तेरी रोजी बढ़ती चली जाएगी। अब वहां बाहिरी के घर पर 3 दिनार थे, एक साहिल आया उसको 1 दे दिया, दूसरा आया दूसरा दे दिया, तीसरा आया तीसरा भी दे दिया, और उनके घर में कुछ न मिला। उनकी बांदी फरमा दी, मुझे इतना गुस्सा आया, मैंने कहा तुम रोजे की हालत में हो, तुमने अपने लिए कुछ भी नहीं रखा, मैं कैसे खाना पकाऊं। फिर उन्हें आराम किया, जब जोहर की अजान हुई तो जोहर की नमाज पढ़ने चले गए, तो मैंने दिल में सोचा वो रोजे की हालत में है, चलो मैं कर्जा लेकर उनके लिए खाना बनाऊ। तो मैं उनका बिस्तर सही करने गई, उनका तकिया सही करने गई, तो तकियों के नीचे 300 दिनार मौजूद थे, सोने के सिक्के। तो मेरे दिल में ख्याल आया उनके पास 300 दिनार मौजूद थे, इसलिए उन्होंने 3 दिनार अल्लाह के रास्ते में सदका किए। फिर खाना बनाया, जब शाम को हजरत अबू उमा बाहिली मस्जिद से तशरीफ लाए, देखा खाने की पकने की खुशबू आ रही है और घर में चिराग जल रहा है, कोई अल्लाह की तरफ से मदद आई है। तो जाकर कहा ये कहां से आया, कि तुम तो कैसे इंसान हो, तुम पैसे कहां रखते हो, कहीं चोरी हो जाती तो, ये कहां के पैसे, के तकिए के नीचे, कि मुझे कोई पता नहीं है कहां तकिए के नीचे पैसे हैं, के तकिए के नीचे 300 दिनार बताए। कहा अल्लाह ने ईमान और तकवे की बुनियाद पर रखा है, अल्लाह इसमें बरकत दे। उनकी बांदी ईसाई थी, इस वाक्य को देखकर कलमा पढ़ लिया। जाबिर ने अब्दुल्ला फरमाते हैं मेरी उस औरत को देखा कि दमिश्क की जामे मस्जिद में मस्तूरात को फराइज की तालीम देती थी। ये सहाबा की बरकतों के वादे हैं। जिंदगी में मेरे वाले ईमान पर मेहनत कर लो, तकवे पर मेहनत कर लो, अल्लाह ईमान और तकवे की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला की मदद हमारी आंखों से हम देखेंगे, ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। और अल्लाह ने कुरान करीम में कहा मैं तुम्हारा वादा करूंगा, हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन मेहनत करके जिंदगी में ईमान को पैदा करना और जिंदगी में अल्लाह तबारक व तआला के डर को पैदा करना कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। और ईमान और तकवा जो मिलता है वो दावत की मेहनत से मिलता है। फिर देखो फिर अल्लाह तबारक व तआला की मदद आएगी। सहाबा जहां भी गए हैं अल्लाह की मददों को देखा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने सबने वक्कास की जमात को अल्लाह के रास्ते में रवाना फरमाया, तो आपने खजूरों की थैली दी, खजूरों की थैली, और कहा इसमें खजूर है खाते रहना। इतने बड़े सहाबा 300 सहाबा अल्लाह के रास्ते में जा रहे हैं, खजूर हजरत अमीर साहब अबू उबैदा बिन जर्राह एक एक खजूर सहाबा को देते थे। पूछा इन खजूर का क्या करते थे, कि हम बच्चों की तरह खजूर को चूसते थे और उस पर पानी पी लेते थे। और फरमाया उस खजूर की कदर भी इस वक्त हुई जब हमारे पास एक खजूर भी बाकी न रहे। उस गजबे को गजबतुर रमादा कहा जाता है,
इतनी तंगी थी कि रमादा बोलते रेत को रात को कि सहाबा के चेहरे मारे भूख के रात की तरह काले हो चुके थे। सहाबा फरमाते हैं हम दरख्तों के पत्ते जाड़ते थे और पानी में भिगोकर दरख्तों के पत्ते खाते थे अल्लाह के रास्ते में। फिर अल्लाह की मदद आई कि समंदर का हमारा सफर हुआ तो हमने समंदर के करीब देखा एक बहुत बड़ी मछली पड़ी हुई, मछली अंबर मछली, इतनी बड़ी मछली थी कि हम एक महीना तक उस मछली को खाते रहे तो खाते खाते हम मोटे हो गए और उसकी आग के हलके में से हम मटके भर भर के चर्बी निकालते थे और हमारे अमीर साहब ने 13 साथियों को उसके आंख में दाखिल किया था जो चर्बी भर के मटकों में निकाले और बेल जैसे उसके गोश्त के टुकड़े पका पका कर हम खाते थे। हर तंगी के बाद आसानी है, हर तंगी के बाद आसानी है। कुर्बानी दे दो, एक दौर होता है कुर्बानी का और एक दौर होता है मददों का। जब कुर्बानी जब पूरी हो जाती है फिर अल्लाह अपनी मददों को आसमान से उतारना शुरू कर लेते हैं। ये फरमाते हैं इतनी चर्बी हमने खाई, इतना गोश्त खाया और मछली के कांटे को हमने कड़ा किया और जो सबसे ऊंचा ऊंट था ऊंट पर कजावा कसा और ऊंचे आदमी को उस पर बिठाया तब भी वो कांटे के नीचे से पार हो गया। जब हमारी वापसी हुई तो हम अल्लाह के नबी के लिए गोश्त को लेकर गए और अल्लाह के नबी के सामने कारगुजारी सुनाई तो आपने पाया मेरे लिए कुछ लाए हो? आपने पूछा तो सहाबा ने बताया हम आपके लिए लाए हैं। फिर आपने गोश्त को तलाऊ फरमाया। अबू हुरैरा फरमाते रजी अल्लाह तआला अल्लाह की कसम जिंदगी बड़ी अच्छी गुजरी है लेकिन मेरी जिंदगी में तीन वाकियात ऐसे बने गए, तीन आजमाइश ऐसी आई कि मैं उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। एक तो अल्लाह के नबी की मौत का हादसा मुझ पर बड़ा भारी हुआ क्योंकि मैं अल्लाह के नबी का सफर का भी साथी था और हजर का भी साथी था। नंबर दो उस्मान गनी की शहादत का वाकया मेरे बहुत मुश्किल का जरिया बना और नंबर तीन मेरे तोशेदान का वाकया। तो शागिर्दों ने मेरा तोशेदान का वाकया कौन सा है कि अल्लाह के नबी ने एक मरतबा मुझे एक खजूर की थैली दी, खजूर की थैली, और कहा अबू हुरैरा एक खजूर की थैली तुम्हारे पास रखो। फिर आपने कहा खजूर की थैली लाओ और खजूर की थैली में से अल्लाह के नबी यूं करके खजूर सबको खिलाते रहे। 10-10 सहाबा को जमा करके 3,000 के लश्कर ने एक खजूरें खाई, चंद खजूरें। फिर आपने मुझे फरमाया अबू हुरैरा आप कभी इस थैले को उल्टा मत करना, अंदर हाथ डालकर खजूरें खाना, खाते रहना, खिलाते रहना। ये आपने मुझे बरकत वाली थैली दी। यहाँ तक सिद्दीक अकबर का जमाना आया मैं खजूरें खाता रहा, खजूरें खिलाता रहा। जाके 2 साल सिद्दीक अकबर के जमाने खिलाफत के पूरे हो गए, आप अल्लाह के प्यारे हो गए। अगर उमर फारूक का जमाना आया 10 साल के दौरे खिलाफत में मैं खजूर खाता रहा और लोगों को खजूर खिलाता रहा। यहाँ तक उस्मान गनी का जमाना आया और उनके 12 साल की खिलाफत के जमाने में मैं खजूरें खाता रहा और खजूरें खिलाता रहा। यहाँ तक जब उस्मान गनी रज़ा को जब शहीद कर दिया गया तो इस वक्त जो मुठभेड़ हुई तो मेरी बरकत वाली थैली उसने घूम पूछा अबू हुरैरा तुमने कितना खाया कितना खिलाया कि मैंने 1,050 मन खजूरें खाई। कितनी पढ़ो खिलाया तो साहबा 1,050 मन मैंने खजूरें खाई और लोगों को खिलाई। यह ईमान और तक्वे की बुनियाद पर रोजी। उलमा बेरून में जा रहे हैं, साथी बेरून में जा रहे हैं, मुल्कों के सफर दौरे रहे हैं और चप्पल सीने वाला मोची ऑस्ट्रेलिया का तकादा पूरा कर रहा है और अहमदाबाद का कुली अमेरिका के तकादे पूरे कर रहा है। हमारे बड़े फरमाते हैं मालदारों से जान लो, गरीबों से माल लो। मालदारों के लिए जान मुजाहदा है और गरीबों के लिए माल मुजाहदा है और जो चीज मुजाहदे की लगेगी अल्लाह पाक उसकी तरबियत करेगा। भाई एक काम सोचने का नहीं है, निकलने का है। निकलने के बाद देखो जब अल्लाह की जात पर यकीन शुरू हो जाता है फिर अल्लाह मददों के दरवाजे खोल देता है और अल्लाह का वादा है जिस तरह अल्लाह ने सहाबा की मदद फरमाई इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों की मदद करेगा। बशर्ते कि मैं और आप कुर्बानी पर आवे। हमारे काम में चालाकी नहीं है कि चालाकी करके अपना वक्त छोड़ देवे। हमारे काम में तो भाई कुर्बानियां हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा के दिलों से दुनिया की फिक्रों को निकाल कर और दुनिया की मोहब्बत को निकाल कर और आखिरत को इतना बड़ा कि पूरा सहाबा का मजमा आखिरत वाला बन चुका था। अब बिनहास की जमात अल्लाह के रास्ते में चल लगी है और जब एक तकादा पूरा हुआ उनके भाई हिशाम इब्ने आस शहीद हो गए मुल्क के रूम में और उनको आगे के गजबे में जाना था, रास्ता तंग था
उनके भाई की लाश पड़ी हुई थी तो सहाबा के घोड़े रुक गए। अमीर जमात उमर बिन आस ने कहा, अरे मेरे भाई की लाश पर घोड़े दौड़ाओ, क्या मेरे साहब तुम्हारे भाई में कैसे घोड़े दौड़ा सकता हूँ। सबसे पहले हिशाम बिन आस के बदन पर अमर बिन आस ने घोड़े दौड़ाए हैं और आगे की महम को पूरा किया है, और महम को पूरा करने पर जब वापस आए थे तो उनके भाई के टुकड़े टुकड़े हो चुके थे, और अल्लाह से यूं कहे, अल्लाह मेरा भाई परदेश में शहीद हो चुका है और मेरे भाई के मदीने में छोटे छोटे बच्चे हैं, ये अल्लाह तो मेरे भाई की कुर्बानी को कबूल फरमा दे। इस तरीके पर सहाबा की कुर्बानी अल्लाह के रास्ते में जली है, तब जाकर दुनिया में इस्लाम का झंडा लहराया है और इस्लाम का कलमा बुलंद हुआ है। भाइयों, कुछ मिटते हैं तो कलियों को वजूद मिलता है, और कुछ पत्थर जमीन में दफन होते हैं तब जाकर इमारत को रंग मिलता है। अल्लाह करीब ने तमाम सहाबा इकराम की जान अल्लाह के रास्ते में लगवाई, उनकी नस्लों को अल्लाह ने इतना दिया, उनकी नस्लों को इतना दिया। इसे मेरे नबी फरमाते थे, एक कुरैश की जमात तुम मेरी बात मारोगे तो किसरा की बेटियां तुम्हारे बिस्तरों पर आएगी और किसरा के खजाने तुम्हारे कदमों में आएंगे। ये मेरे नबी के वादे थे, सहाबा ने नबी के वादों पर यकीन किया और किसरा अल्लाह ने फतह किया, अल्लाह ने कैसर को फतह किया, बड़े बड़े बादशाहों को अल्लाह दावत का खत दिया, दावत में तासीर रखी है जिंदगियों को पलटने की, और किस तरह का माल गनीमत मदीना मुनव्वरा में पहुंचा है। माल गनीमत जब मदीना मुनव्वरा में पहुंचा है और वो ताज जो बादशाह पहन के वहां बैठता था अपनी कुर्सी पर, एक सहाबी के पैर में वो बादशाह का ताज आया तो दूसरे सहाबी ने पूछा, भाई तेरे पैरों में क्या है? कि उस खुदा को पहचान जिस खुदा ने बादशाह के सर से ताज को निकाल कर हमारे पैरों में रगड़ाया है, उस खुदा की ताकत को पहचान। जिल्लत देने वाला भी अल्लाह है, इज्जत देने वाले भी अल्लाह है। अल्लाह ने अजीम काम दिया है मेरे भाइयों, इस काम के पीछे बड़ी बड़ी कुर्बानियां लिखी हैं और मनोमन आंसू इस कुर्बानी के पीछे उम्मत के गिरे हैं। जब मौलाना साहब जब इंतकाल और निजामुद्दीन मरकज में एक न्यू मुस्लिम मरकज में दाखिल हुआ, बड़े बड़े उलमा देवबंद वहां मौजूद थे, मौलाना बद्री रहमतुल्लाह अलैह, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना शेख रहमतुल्लाह अलैह को फरमाया, न्यू मुस्लिम ने फरमाया, ए मौलाना यूसुफ अपने अब्बा की पेशानी पर इत्र को खूब रगड़ियो, मेरे बूढ़े मियाँ को घंटों घंटों अपनी पेशानी को जमीन पर रगड़ते हुए देखा है। इंतकाल केवल 30 किलो वजन हो चुका था और अपनी सारी जायदाद अल्लाह के दीन पर कुर्बान कर दी। इससे मेरे नबी को अल्लाह ने कुरान करीम में कहा, नबी जी इन्नलका फिन नहारि सबहन तवीला, नबी जी दिन में लंबा तैरना है, नबी जी दिन में लंबा तैरना है। ये आज कुरान करीम की मक्की आयत है, मक्का में तो कोई पानी था नहीं तो तैरने का समझ में नहीं आता, अल्लाह यूं फरमाते मशियन तवीला, लंबा चलना है, लंबा दौड़ना है। लम यकुल सब मशियन तवीला बल कौल सबहन तवीला, नबी जी आपको दिन में लंबा तैरना है, हालांकि मक्का में पानी नहीं। मेरा अल्लाह फरमाना यूं चाहते हैं कि हाँ, सोने वाला आराम कर सकता है, चलने वाला आराम कर सकता है, दौड़ने वाला आराम कर सकता है, तैरने वाला आराम नहीं कर सकता, तैरने वाला आराम नहीं कर सकता। नबी मैं आपसे मेहनत में जोहदे मुसलसल चाहता हूँ। इन्नलका फिन नहारि सबहन तवीला, कब तक? वअबुदु रब्बक हत्ता यअतियकल यकीन, जब तक आप दुनिया से पर्दा न फरमाए तब तक आप कुर्बानियों पर चलते रहे। इससे मेरे नबी ने अपनी बेटी फातिमा को अपनी बी खदीजा को फरमाया था, ये खदीजा मेरे बिस्तर को लपेट के रख ले, आज से मेरे आराम के दिन चले गए। या खदीजा अल फिराश ला राहत बाद अल यौम, ये खदीजा मेरे बिस्तर को लपेट के रख ले, आज से मेरे आराम के दिन चले गए। इन कतगा अय्याम नौमी मर रहा, और आज से मेरे सोने के दिन चले गए। फिर मेरे नबी रोना शुरू किया कि खदीजा अल्लाह ने मुझे पूरे आलम का नबी बनाकर भेजा है, मैं पूरा आलम का नबी हूँ, लेकिन चारों तरफ बातिल बातिल का माहौल है, बाजारों में देखो तो सनम, पहाड़ों में देखो तो सनम की सदाए, यहाँ तक कि मक्का में बैतुल्ला में 360 बुद्ध है। ये खदीजा सनम के माहौल में समझ की बात को कौन सुनेगा, बातिल के माहौल में अल्लाह की बात को कौन सुनेगा। हज़रत खदीजा ने फरमाया, रसूल अल्लाह अंत अव्वलु मन तद्उ अन अव्वलु मन अस्तजीबु, अब दावत देने में पहल करे, मैं लब्बैक कहने में पहल करूंगी। सबसे पहले अल्लाह के नबी की बात हज़रत खदीजा ने मानी है भाइयों, और इतनी मानी। खदीजा मक्का की मालदार तरीन ताजिरा औरत थी, मेरे नबी की बीवी जो पहली है। अल्लाह के नबी के हाथ पर बैत होने के बाद कि मैं कुर्बानी में आपके साथ रहूंगी, इतना नबी के दिन पर माल को लुटाया। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम एक बार घर पर तशरीफ लाए तो घर में रोने की आवाज आई। पूछा, बेटा घर में कौन रो रहा है? कहा, खदीजा घर में कौन रो रहा है? तो या रसूल अल्लाह, मेरे प्यारे शोहर, आपकी बच्चियां घर में मारे भूखे रो रही हैं,
گھر میں خاکہ مہمان بن کے آ چکا ہے۔ بھائیو نبی میرے نبی اپنے گھر پر داخل لے ہوئے سیدھے صفا پہاڑی پر پہنچے، بھائی جبریل اسلام کھڑے رہے، جبریل کو یوں کہا، یا جبریل والذی نفس بیدہ محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر، اے جبریل اس ذات کی قسم جس کے قبضے محمد عربی کی جان ہے، آج میرے گھر پر میری بچیاں موجود ہیں لیکن میرے بچوں کے کھلانے میرے پاس مٹھی جو بھی موجود نہیں ہے۔ سارا دین، سارا کا سارا مال اللہ کے نبی کے دین پر لٹا دیا۔ یہاں تک جب آپ دنیا سے جانے کا وقت قریب آیا تو آپ کی بیٹی فاطمہ نبی کے پاس آئی، آپ کو سر میں درد ہو رہا تھا تو بیٹی فاطمہ آپ کے درد کو دیکھ کر رونے لگی اور یوں کہا، وا کربا ابی، ہائے میرے ابا کا درد، ہائے میرے ابا کی تکلیف۔ تو آپ اپنی بیٹی کو روتا دیکھ کر آپ نے رو کر فرمایا، میری بیٹی مت رو، لیس علی ابی کل کرب بعد الیوم، میری بیٹی فاطمہ آج تیرے ابا محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دکھ کا آخری دن ہے۔ بیٹا دنیا سے جانا ہے، ساری زندگی دکھ کے پیچھے گزار دی، بیٹا کبھی چین سے نہ سویا ہو نہ چین سے کھانا کھایا ہے۔ صحابہ فرماتے تھے، ہم نے کبھی اللہ کے نبی کو راحت کی حالت میں نہیں دیکھا، آپ 24 گھنٹے امت کے بارے میں غمگین ہوتے تھے، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت۔ جب دنیا سے پرواز ہو گئے، صحابہ کا مجمع موجود تھا، پورا اندھیرا مدینہ منورہ میں چھایا ہوا ہے، حضرت عمر نے فرمایا، ارے عائشہ چراغ کو جلاؤ، پورا صحابہ کا مجمع اندھیرے میں ٹکرا رہا ہے۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، روتے روتے فرمایا، عمر میں چراغ کہاں سے لاؤ، نبی کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل موجود نہیں ہے۔ یہ نبی امت میں نمونہ بن کے گئے ہیں، اے میری امت، میں سب کچھ چھوڑ کر اللہ کے حوالے ہوا ہوں، کل قیامت کے میدان میں لا تسود وجهی یوم القیامہ، مجھے دوسرے انبیاء کے سامنے میرے چہرے کو نیچا مت کرنا، میں اپنی بیٹیوں کو شہید کروا چکا، میری زینب کے زینب کا حمل گر چکا، میری بیٹی فاطمہ فاقوں میں زندگی گزار کے اللہ کی پیاری ہو چکی، میری بیٹیوں کی طلاقیں ہوئی، میرے دین کی محنت کو نہیں چھوڑا۔ میرے بھائیوں، یہ سارے دنیا کے حالات اس لیے ہیں، میں نے اور آپ نے قربانی چھوڑی ہے۔ ہمارے جب اللہ سے فرما کرتے تھے، روئے زمین پر اس سے بڑا کوئی طاقت اور عمل نہیں ہے، اور یوں فرماتے، جمعہ کی نماز میں مجمع سے توبہ کراؤ، ہم نے اللہ کے دین کی اجتماع محنت کو چھوڑ دیا ہے۔ یہ کام تو قربانیوں کا ہے، اور یہ کام تو جان لگانے کا ہے، جان کو کھپانے کا ہے، جان بچانے کا نہیں ہے۔ صحابہ نے راہ خدا رب اللہ سے بھی چلائی ہے، بھائی اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، یہ مجمع ماشاءاللہ محنت کر رہا ہے، ہمارے حلقوں سے جماعت اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں، جماعتوں کی نصرت بھی ہو رہی ہے، وہ قربانیوں کے ساتھ چل رہے ہیں، کوئی رکشہ بیچ کے جا رہا ہے، کوئی واش مشین کو بیچ کر جا رہا ہے، اور اپنے بچوں کو روتا دیکھ کر اللہ کے دین کی قربانی دے رہا ہے۔ ان بچوں کے آنسو اور ان عورتوں کے گھروں میں پھاپے اس کے شوہر کو پتا ہے، اپنے بیوی کو سمجھا کر کہا ہے، صبر کرنا، کسی کے سامنے ہاتھ مت پھیلانا، یہ قربانی ہمارے ساتھی اللہ کے راستے میں دے رہے ہیں، یہ ہمارا مجمع قربانی پر چلتا رہے گا، اللہ کی رحمت زمینوں پر ضرور متوجہ ہوتی رہے۔ اس سے میرے بھائیو، ان دو مہینوں کے اندر نومبر کے پہلے نومبر تک ہماری جماعت اللہ کے راستے میں نکلے گی ماشاء اللہ۔ 700 سے اوپر ہماری جماعتیں 21 دن کے سفر میں، بزرگوں کے سفر میں ہوئی، اس کے بعد سورت والوں نے اور 5 جماعتیں دی، بناسکاٹا نے اور 6 نئے رخ منگوائے، وہ ہم بھی ارادہ کریں ماشاء اللہ ہماری جماعتیں ضرور اللہ کے راستے میں نکلے گی۔ اسے کھڑے ہو کر بتاؤ ماشاء اللہ، 9:15 کی نماز ہے، 8:30 کو اذان ہے، ہمارا مجمع ارادہ کرے، مسجد کے اعتبار سے بھی بتاویں اور فرد بتاویں کہ انشاءاللہ میں اللہ کے راستے میں 4 مہینوں میں تیار ہوں، انشاءاللہ نومبر سپتمبر اکتوبر تک 3 مہینوں کے لیے بتائیں میں کون کون تیار ہے، کھڑے ہو کر ناموں کو پیش کرنا ہو، کرو ہمت ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آسانی فرما رہے، ماشاء اللہ مقبول صاحب ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آسان کرے، جی نور ہلکا، کرو ہمت، اللہ تعالیٰ کی مدد کام کرنے والوں کے ساتھ ہے، دین کی محنت کرو، دین کی محنت کرنا جنت کے دروازوں میں ایک دروازہ ہے، میرا نبی نے کہا جو دین کی محنت کرے گا اللہ اس کے غموں کو ہلکا کر دے گا، ہمت کرو ماشاء اللہ، جن کا ارادہ تھا جا نہ سکے عذر کی وجہ سے اب دوبارہ جاوے، راستہ کھلا ہوا ہے، ہمت کرے ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ قبول کرے گا۔ ہماری 2 جماعتیں ماشاء اللہ، 1 15 تاریخ کو ایوب بھائی کپڑوں کے ساتھ مکمل جماعت تیار ہے، اور 13 تاریخ کو ہماری جماعت تیار ہے ماشاء اللہ مکی مسجد کی، لیکن وہ جماعتیں مکمل ہو چکی ہے، اس کے علاوہ نہیں رہے ساتھی، بولو ہر حلقوں سے بولو، ہمت کروں گی اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرے گا، جی بتاؤ ساتھی ماشاء اللہ، ہمت کرے ساتھی بھائی، اللہ نے دل میں بات ڈالی تو آدمی کھڑا ہو جائے،
फैजान माशाल्लाह कौन से महीने में जाओगे? देखो उनका नाम फैजान इब्राहिम का मजिद यूसुफ जी, और हिम्मत करे साथी निकलना है। और हमारे जब अकाबिर तशरीफ लाए थे हमारे अकाबिर, तो हमारे साथियों ने इन दो महीनों में जाने के अज़ाइम किए थे। यौम यनफ़ऊ अस्सादिकीन सिदक़ुहुम, कल क़यामत के मैदान में सच बोलने वालों की सच्चाई उनको नफ़ा देगी। हमने अज़ाइम करके नाम लिखाए हैं बुजुर्गों के सामने अल्लाह को राजी करने के लिए, अपने नामों को ताज़ा करें, हिम्मत करे। जरून जाने वाले अहबाब भी खड़े हो जावे। क्या नाम भाई कहाँ से? फारूक भाई कौन सी मस्जिद? यूसुफ मस्जिद माशाल्लाह इब्राहिम हल्का। देखो हमारे यूनुस भाई माशाल्लाह मस्जिद हुदा नूर हल्का, अल्लाह ताला आसान करे कबूल करे। मास्टर साहब माशाल्लाह नूर हल्का जी। बेटा सोहेल भाई कौन सी मस्जिद? मस्जिद यूसुफ माशाल्लाह आपकी जमात बन जाएगी, अल्लाह ताला आसान करे कबूल करे जी। कहाँ से? देखो ये साथी फैजान सबको लेकर आया है, ये नए नए साथी है, हमारे पुराने साथी नए साथियों को लेकर आवे, जज्बात बनते हैं दीनी जोड़ में। चारों साथी चार महीनों के अजाइम कर रहे हैं, अल्लाह कबूल करे जी माशाल्लाह। हिम्मत करे साथी, हिम्मतें करो, जो यकीन की राह पर चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पना दी, जिन्हें वसवसों ने डरा दिया वो कदम कदम पे भाग गए। अल्लाह की जात पर यकीन करके खड़े हो जाओ, अल्लाह के वादे हमारे साथ हैं। बकौल मरे इब्राहिम साहब देवना कि जो आदमी अल्लाह के दीन का काम करे, अल्लाह के रास्ते में निकले और अल्लाह से मदद का यकीन न करे वो तो फासिक है। अल्लाह का वादा है जो अल्लाह के दीन की मदद करेगा अल्लाह जरूर उसकी मदद करेगा। इन तंसुरुल्लाह व यंसुरुक, करो हिम्मत माशाल्लाह। लिखो साथ भाई कहाँ से? सारणी मस्जिद माशाल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमावे जी। बेटा खड़े हो जाओ, खड़े होकर लिखाओ। नजीर भाई कौन सी मस्जिद? खदीजा। कौन सा हल्का? मक्की जी। खदीजा मस्जिद मक्की हल्का। मस्जिद हुदा नूर हल्का। क्या नाम आपका? उमेर भाई। साथी नाम लिखे भी अपने हल्के वाले भी माशाल्लाह। मोहम्मद मस्जिद हुदा नूर हल्का। मैं नौजवान खड़े हो रहे माशाल्लाह, हिम्मत करो, अल्लाह ताला का वादा काम करने वालों के साथ है जी। मोहम्मद सिद्दीक हुदा मस्जिद नूर हल्का जी। बिस्मिल्लाह करो। सहाबा के जवान तो अपने एड़ियों के बल खड़े होते थे, अल्लाह के नबी एड़िया देखते थे और क्या करते थे, अपने अब्बा के पीछे यूं करके खड़े हो जाते थे ताकि बड़ा दिखे। ये जज्बात थे। और यहाँ तक लिखा किताबों में सहाबा के छोटे बच्चे खेलते नहीं थे आपस में कि तुम्हारे अब्बा जमात में है, बदर में थे, वहां गए थे, तुम तुम्हारे साथ खेलेंगे। घर घर ऐसा कुर्बानी का जज्बा था कि माए अपने बेटों को रवाना करती थी और बीवियां अपने शोहरों को रवाना करती थी और माए रोती थी जिनके अब्बा जिनके लड़के बदर उहद में शहीद हो चुके थे। आज हमारे घर पर दीन का तकादा पूरा करने वाला कोई नहीं है। वो जज्बात मेरे नबी ने सहाबा को सहाबियात के बनाए। करो हिम्मत माशाल्लाह, अल्लाह ताला जमाते निकालेगा। बड़ा काम अल्लाह ने गुजरात से लिया है, सरखे में माशाल्लाह बहुत अच्छा काम हो रहा है। ये मजमा हमारा अल्लाह के रास्ते में जाएगा और आपकी कुर्बानी। देखो कभी अल्लाह हालात नहीं लाएगा, हालात आते हैं तरबियत के लिए, हालात हलाक करने कभी नहीं आते इंसानों पर, दीन की मेहनत करने वालों पर। अल्लाह आजमाता है मेरा बंदा कितने पानी में है जी। बिस्मिल्लाह करो, दिल में बात आई है इरादा करो, अल्लाह पर छोड़ो। साल साल की जमातें चल रही है, सात सात महीनों की जमातें चल रही है, पूरे हालात नॉर्मल है। हम कुरान की खबरों पर यकीन करें, सोशल मीडिया की खबरों पर यकीन न करें, हम कुरान की बातों पर यकीन करें जी। कौन सी मस्जिद? मस्जिद हलीमा। मस्जिद हलीमा कौन सा हलीमा जी? क्या नाम बेटा? सलमान। खैफ वाले बताओ, खैफ हल्का और हुसैनी पार हल्का, इन दो हल्कों में चारवा की जमात मुकम्मल बाकी है। वहाँ के जिम्मेदार साथी खड़े होकर बतावे, हमारी हाजिम जमात मुकम्मल देंगे इंशाल्लाह जी। बताओ भाई साथी, जो बंदा दिल में लेता है ना कि मुझे करना है, अल्लाह आसमानों पर तय करते हैं। नवंबर से भी साथी दिखावे, नवंबर से भी दो लड़के की मुकम्मल जमात नवंबर से इंशाल्लाह।
जी बताओ, मैं भी जा रहा हूँ सारा चार महीना पैगंबर से। जी और बोलो साथी। बेरून वाले साथी जो तैयार है खड़े हो जाओ कि अभी इस तरह बेरून जाने के लिए तैयार है। मास्टर साहब है, रफी भाई कुंभाजी गए, खड़े हो जाओ। माशाल्लाह इरफान है, सलीम भाई है, असलम भाई है। सफर जफर साहब है। बड़ी बड़ी उम्रों में जज्बात अभी तक बाकी है। अबू अंसारी की तरह 90 साल की उम्र में बूढ़ा सहाबी चले हैं इस्तंबोल, चले इस्तंबोल कुस्तुनतुनिया, और फरमाया अगर मेरा इंतकाल हो जावे तो मुझे चलाते रहना और दुश्मनों की सरजमीन में मुझे दफन करना। इस्तंबोल में उनकी कब्र है। पाकिस्तान की जमात गई, कराची की जमात इस्तंबोल गई, और एक साथी अय्यूब का इंतकाल हो गया, नौजवान लड़का। तो वहाँ के साथियों ने मरकज फोन किया रायवन के अय्यूब भाई के साल की जमात आखिर मेरे में इंतकाल हुआ था। तो मरकज वालों ने उनके घर पर फोन लगाया तो उनकी बीवी ने फोन उठाया तो बीवी हयात सहाबा पर रही थी। कहा क्या है कि भाई अय्यूब भाई का इंतकाल हो चुका है, इसलिए हम उनको वही दफनाते हैं। तो फौरन बीवी सुनने के बाद वही बेहोश हो गई। थोड़ी देर के बाद फ़ोन करके कहा रायपुर मरकज वालों को कि मैं हयात सहाबा पढ़ रही थी तो अबूब अंसारी का वाक्य पढ़ रही थी, तो अबूब अंसारी की कब्र इस्तंबोल में है, तो मेरे शोहर को उनकी कब्र के पास दफनाना। अल्लाह पूछेगा अबूब अंसारी तुम तो मदीने के थे, इस्तंबोल तुम्हारी कब्र कहाँ बनी? तो सहाबी कहेंगे दीन की मेहनत करते करते अल्लाह मैं यहाँ मर गया हूँ, यहाँ शहीद हो गया हूँ। तो मेरा शोहर भी यूँ कहेगा कराची से निकला था एक साल की जमात में, वापस आने के 15 दिन बाकी थे और मैं अल्लाह के रास्ते में अपनी कब्र को बना ली ताकि अल्लाह इनकी बरकत से हमारे खानदान को कबूल कर दे। ये जज्बात औरतों के हैं। चलो मस्जिद से बताओ, चाहे हमारी मस्जिद से बताओ, हल्के से बताओ कि इंशाल्लाह हम जमात देंगे 2 महीनों में अल्लाह के रास्ते की 4 माह की जमात। करो हिम्मत, हिम्मत करे माशाल्लाह, घबराओ नहीं, अलफला हल्के से इंशाल्लाह कबूल करे। हमारे उस समय में खड़े मक्की हल्के से इंशाल्लाह एक जमात तेरा और उसके बाद जमात बनाऊंगे ना हाँ इंशाल्लाह जी। और बोलो, बहुत सारे हल्के हैं हमारे, मजबूत मजबूत हल्के हैं। खिजरा से माशाल्लाह तीर्थ खिजरा में तो 4 साथी बेरून जा रहे हैं। खिजरा हल्के के 4 साथी बेरून जा रहे हैं, एक 4 माह की जमात गई, एक चिल्ले की जमात गई, 4 साथी तैयार है और जमात मुकम्मल तैयार हो रही है। बहुत अच्छा था बदला ले रहा है खिजरा हल्के से, अभी खिजरा और अलफजल टॉप पर है। बहुत अच्छा अल्लाह पाक इन दो हल्कों से काम ले रहा है। हम तो लोगों से ले रहे हैं, हम आगे बढ़े कुर्बानी के अंदर। उस्मानी हल्के में देखो काम है, अफसा हल्के में देखो काशाला तरक्की हो रही है। इब्राहिम हल्की की 3 जमातें भी अल्लाह के रास्ते में चल रही है। सारी हिम्मतें करें मदद, खुदा अल्लाह ताला मदद जरूर करेगा इंशाल्लाह। करो कोशिशें। और बताओ हल्के वाले जी, बहुत सारे हल्के अभी तक बाकी है, सभी हल्का कहा है साथी है सभी हल्के की। अरे सलीम पे मसाला बोलो, खड़े बोलो, हाँ अक्टूबर की मेहनत करे अल्लाह ताला आसान करे कबूल करे माशाल्लाह। आपके साथी बनाओ जमात, ठीक है भाई, सब साथी इरादा करे माशाल्लाह, यहाँ से इरादा लेकर जाओ कि हम अल्लाह के रास्ते में जरूर जाएंगे, कहो इंशाल्लाह, और अल्लाह से मौत तक दीन के काम में लगे रहने के अल्लाह से तौफीक मांगो, तौफीक मांगो। रब्बे मकाम पर जाकर माशाल्लाह अपने आमाल में जुड़ते रहो, अपने आमाल में जुड़ते रहो। ईशा के बाद हल्के लगे हल्के में बैठो, फैज़ साहबा की ताली में बैठो। और देखो माशाल्लाह हमारा इतवार को तनफीजी मशवरा है। तनफीजी मशवरा एक गलत चीज़ है, तुम तनफीज को जुमेरात का मशवरा मत समझो। तनफीज हर 2 महीने पर गुजरात, हर 3 महीने पर पूरे मुल्क का मशवरा होता है। कितने महीने पर? हर 3 महीने पर पूरे मुल्क की जो सारी की सारी जो बातें आती है ना मुल्क में, पूरी पूरा हिंदुस्तान जुड़ता है, हिंदुस्तान के 10-10 वहां की जो बातें आती है वो गुजरात के मशवरे हर सूबे में जाती है। तो गुजरात का मशवरा 2 महीनों पर होता है। कितने महीने पर? पूरे गुजरात में होता है, साबरकांठा में वो आइंदा सूरत में है। उसमें जो बातें होती है वो 2.5 दिन का मशवरा होता है। कितने दिन का? जुम्मा की असर से इतवार की 10-11 बजे तक, अभी लॉकडाउन के बाद 1.5 दिन का होता है। उसमें जो सारी की सारी बातें आती है वो हमारे जिले के तनफीज में आती है, और जिले का तनफीजी मशवरा हर 2 महीने पर होता है। ये मशवरा हमारा इतवार के दिन है। तमाम के तमाम साथी सनीचर में इतवार की रात को यहाँ पयाम करके अल्लाह से मांगे। ये देखा बम्बई वगैरह में जब होता है तनफीज, तो रात को देखा सारे जीरो हल्कों वाले बिस्तर ले रहे थे, वहां सोते अजीब माहौल होता है,
सुबह तहज्जुद में मजमा रोता है, चाय बनती है, कि फजर की नमाज के बाद फौरन तनफीजी मशवरा शुरू हो जाता है, फिर 11:30 बजे खत्म हो जाता है, तो कौन कौन तनफीजी मशवरे में पहुंचेगा? इतवार का छुट्टी का दिन है, हो सके तो रात को एक रात अल्लाह के रास्ते में गुजारो। अल्लाह के रास्ते में रात गुजारना जन्नत के बागों में रात गुजारने के बराबर है। और कम से कम रात को ना सको तो तहज्जुद में आ जाओ, तहज्जुद में ना सको तो फजर यहां पढ़ो, फजर अपनी मस्जिद में पढ़ के लिए आना, फजर यहां पढ़ना है। और फजर की नमाज के बाद हमारे पुराने साथी सबसे पहले आएंगे, नए नए मजलों को लेकर आए, और जो तादाद हमने लिखा है उन तादाद को पूरा करें इंशाल्लाह। तनफीज में जो जो बातें गुजरात के मशवरे में आएगी सारी बातें हमारे सामने आएगी, और काम करने का ढंग, काम करने का तरीका हमें मिलेगा। कौन को तैयार है उसके लिए तैयार हो। अल्लाह हम तमाम गौर करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह बरकत हम कुल को, बरकत शुक्र कुल को, बरकत खैर कुल को। अल्लाह सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, या अल्लाह खताया से दरगुज़र फरमा, या अल्लाह सय्यिआत को हसनात से मुबद्दल फरमा, या अल्लाह तेरा ताल्लुक़ हम सबको नसीब फरमा, या अल्लाह तेरी ज़ात आली से होने का यकीन ज़िंदगी में पैदा फरमा। या अल्लाह तो हमसे राज़ी हो जा, हमें अपने आप से राज़ी फरमा ले। या अल्लाह तो हमारा बन जा, तू हमें अपना बना ले। या अल्लाह पूरी उम्मत की पूरी पूरी मग़फ़िरत फरमा, उम्मत की जान की माल की इज्जत की आबरू की हिफाजत फरमा। या अल्लाह दावत की बसीरत हमें नसीब फरमा, आपस में इज्तिमाईयत पैदा फरमा, मिजाज में जामियत पैदा फरमा। या अल्लाह सिफात कबूलियत से हम सबको आरास्ता फरमा, दीन की आली मेहनती को, दीन की आली मेहनतों की अजमत हमारे दिल में पैदा फरमा, जिम्मेदारी का एहसास दिल में पैदा फरमा, छोटा बन के काम करने की तौफीक बरहमत फरमा। या अल्लाह दिलों का जोश पैदा फरमा, या अल्लाह छोटों की बड़ों की कदर करने वाला बना दे, और इल्म की कदर हम सबके दिल में पैदा फरमा, और जिक्र की कदर हमारे दिल में पैदा फरमा। या अल्लाह जो जो मितकद दिल के हैं इनको उड़ना हम सबके लिए आसान फरमा, इनको उड़ना हम सबके लिए आसान फरमा, मौत दीन की आली मेहनतों के लिए कबूल फरमा। या जिन भाइयों ने इरादे किए थे रास्ते में निकलने के, जिन्होंने नाम जाहिर किए हैं और जिनके दिलों में इरादा है, जरा उन तमाम का वक्त पर निकलना आसान फरमा, उनकी रुकावटों को आफियत के साथ दूर फरमा, उनकी कुर्बानी को अल्लाह को कबूल फरमा कर पूरे आलम में हिदायत के चश्मे जारी फरमा। ये मेरे अल्लाह तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तबारक अलैहि वसल्लम ने तेरे नेक बंदे अंबिया अलैहिस्सलाम ने सहाबा जितनी खैर की भलाई की बरकतों की दुआ मांगी है, हम तेरे सामने खैर का, भलाई का, बरकतों का, हिदायत का सवाल करते हैं। हमारे हक में मुकद्दर फरमा, अल्लाह जिन शुरूर से फितनों से क़यामत तक फितनों तेरे सामने पना मांगी है, हम भी तेरे सामने मेरे मौला पना मांगते हैं, हमें खुदा नसीब फरमा। अल्लाह हमारी दुआ को अपने फ़ज़्ल व करम से प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के सदक़े सुफ़ेल हम सब गुनहगारों की दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही।